हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पैट 7। तो पहले तो सॉरी, जो इस बार बहुत ज़्यादा लंबा गैप हो गया अगली नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो एक तो मेरे डॉग्स थोड़े बीमार चल रहे थे, तो इस वजह से, और कुछ टाइम नहीं मिल पाया इस वजह से। तो आज हम आपको वो जो बीमार चल रहे थे वो भी बताएंगे, और उनका क्या इलाज किया हम वो भी बताएंगे, ताकि आगे चल के भविष्य में आपको किसी तरह की परेशानी न देखनी पड़े। और दूसरा, आप लोगों के लिए 2 सरप्राइज़ हैं जो वीडियो के एंड में आपको हम बताएंगे, और वो सरप्राइज़ आज हम आपको दिखाएंगे। तो इसलिए वीडियो एंड तक देखना, और पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना यार। बहुत से लोग वीडियो देख लेते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जा रहा है आपका। आप सब्सक्राइब कर दोगे तो मेरी अगली वीडियो आपको पता चल जाएगी कौन से टॉपिक पर आ रही है, किस उस पर आ रही है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि देखो और सब्सक्राइब भी करो। आपको कुछ नया जानना हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करो, या हमें इस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो मैं वो भी बनाऊंगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कर दोगे तो मुझे हौसला मिलेगा, मेरा चैनल आगे बढ़ेगा। तो मैं आगे ऐसे ही कंटिन्यू आपको वीडियो बनाकर दिखाता रहूँगा, और हो सकता है कि मैं अब कंटिन्यू रखूँगा, हो सकता है क्या मैं अब रेगुलर रखूँगा वीडियो। तो देखते हैं आज का टॉपिक, और एंड तक ज़रूर देखना वीडियो, फिर आपको 2 सरप्राइज भी मिलेंगे। ओके। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कैनल कफ के बारे में। अब कैनल कफ होता क्या है? अक्सर आपने देखा होगा कुछ जो डॉग्स होते हैं हमारे घर के, या आपने रास्ते में भी देखा होगा गली मोहल्लों के डॉग्स, वो खांसने लगते हैं, खांसते हैं, छींकते हैं। तो उसी को हम कैनल कफ कहते हैं। कैनल कफ एक स्प्रेडिंग बीमारी है, यानी कि आपके पास अगर 2 या 3 डॉग्स हैं या 4 डॉग्स हैं, तो उसमें से एक को हो गई तो दूसरे को हो जाएगी, अगर तो वो उसके पास रहता है तीसरे को हो जाएगी। ऐसे ही स्प्रेडिंग बीमारी है। तो मेरे पास भी एक्चुअली डॉग्स ज़्यादा हैं, तो उनमें आपस में हो गई थी। वो हुई इस वजह से थी कि वेदर चेंज मोस्टली होता है। वेदर चेंज ज़्यादातर ये सर्दियों में होती है, लेकिन हमारी सर्दियों में ना होकर गर्मियों में हुई। ये भी इस वजह से हुई कि मैं अपनी एक फ़ीमेल को कहीं ले गया था, वहाँ वो एसी में रही, और उस टाइम एसी वाला माहौल था नहीं। वो एसी में रही, वहाँ से वापस आई, तो हम नॉर्मली रख रहे थे, तो वो वहाँ से ही लेकर आई। तभी से उसे खांसी, नज़ला और उसके मलगम आना, तो ये सब कैनल कफ की पहचान है। तो अधिकतर हम लोग घर में यही कह देते हैं कि कुत्ता खांस रहा है तो किसी ने झाड़ू मार दी होगी। तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ये पुरानी बातें हैं, होती होंगी, लेकिन उस तरफ हमें ध्यान देना चाहिए कि वो खांसी से परेशान है, तो हमें उसके इलाज की तरफ भी ध्यान देना चाहिए। बाहर वाले जो गली मोहल्ले के कुत्ते होते हैं, वो देखा होगा आपने, वो खांसते हैं तो जंगल में चले जाते हैं, घास फूस खा लेते हैं, वो अपनी इलाज खुद कर लेते हैं। लेकिन हमारे पालतू डॉग्स वो नहीं कर पाते ऐसा। तो हमें उनके लिए क्या इलाज करना है? अब मैंने इलाज भी बहुत किए, लेकिन मुझे फ़ायदा कहाँ से मिला मैं वो भी बताऊँगा। तो सबसे पहले मैंने जो एक वेट से पूछा था, ब्रीडर है वो वेट में है, तो मैंने उनसे पूछा था, तो उन्होंने मुझे बताई थी ये ऑगमेंटेन, ये आपको दिख रही होगी ऑगमेंटेन, ये है। तो ये इंसानों की है उससे, तो इंसानों वाली है। मैं इसका स्क्रीनशॉट साइड में लगा दूंगा। तो ये देने के लिए कहा था कि ये देना है। साथ में एक बेटनासॉल आती है, बेटनासॉल ये भी इंसानों की है, वो देनी है। तो ये दोनों चीज़ मैंने दी शुरुआत में 1-2 दिन आराम लगा, दिखाई दिया, हाँ आराम लगा। लेकिन जैसे ही बंद कर दो तो फिर दोबारा। ये एक्चुअली एंटीबायोटिक है, ऑगमेंटेन ये एंटीबायोटिक है, और बेटनासॉल अंदर के गले की कुछ दिक्कत हो उसके लिए, इन्फेक्शन के लिए। तो ये मैंने दोनों चीज़ दी, इनसे आराम लग गया था। लेकिन जैसे ही दवाई बंद कर दो वो फिर दोबारा शुरू हो जा। तो ये महीना भर हो गया ऐसे ही। फिर मैं हम दूसरे वेट के पास गए, तो वेट ने हमें ये दिया था, इंटास कंपनी का इंटासेफ टाजोपेट। ये एक्चुअली एंटीबायोटिक इंजेक्शन है ये। तो ये इंजेक्शन देना था, ये वेट के अनुसार बताया था। आप
आपके पास जो भी डॉग हो उसके अनुसार आप अपने वेट से कंसल्ट कर सकते हैं कितना लगाना है, तो वो वेट के अनुसार लगता है ये। तो हमने ये भी लगाया है, इसका भी मैं स्क्रीनशॉट आपके उस पर डाल दूँगा। ये भी लगाया, साथ में उन्होंने एक ये और, तो एक साथ में एंटीबायोटिक के ये और दी थी, पेंडोसिलिन एक्टेट। इसका मैं वो डाल दूँगा स्क्रीनशॉट, नाम पढ़ने में नहीं आ रहा। ये सर्दी जुकाम नाक बहना उसके लिए है, लेकिन ये जो अगर तो आपके घर में कोई प्रेग्नेंट फीमेल हो तो उसे नहीं देनी है। उसके लिए मैं आपको ये अगली बता रहा हूँ, ये एवलिन, इसका भी डाल दूँगा। ये हो गया आपको एवलिन, ये जुकाम की है, ये एंटीबायोटिक है और ये जुकाम की है, नाक बहना जुकाम सर्दी जुकाम। तो ये इसकी ये दोनों भी लगाई मैंने इंजेक्शन, कंटिन्यू किए 3-4 दिन तक। लेकिन वही है कि इंजेक्शन लग रहा है तो आराम मिल रहा है, फिर उसके बाद फिर दोबारा वही कंडीशन आ रही है। तो अब इस चीज़ से परेशान महीना भर हो गया बहुत ज़्यादा। तो आखिरकार हमें वही पुराने लोगों की बातें, तो अपने देसी नुस्खे अपनाओ तो उससे ज़्यादा आराम मिलता है। तो ये नहीं कि ये आराम नहीं करती, ये भी आराम करती हैं, लेकिन इनका असर, और मैं ये मान लीजिए इनके साथ मैंने देसी नुस्खा भी अपनाया तो उसका असर, तो वो दोनों चीज़ मिला के फिर मैंने जब वो किया तब जाके आराम मिला है। अब डॉग पहले से बेटर है और सही है। तो वो देसी नुस्खा क्या है, ये हम हर घर में मिल जाता है। ये होता है हनी, शहद, ये आप देख रहे हो शहद है, ये हर घर में मिल जाएगा। नींबू, जो आजकल महंगा हो रहा है लेकिन बाज़ार में फिर भी मिल जाएगा, तो ये नींबू लेना है। तो नींबू है, शहद है और गर्म पानी। तो हमें क्या करना है, जैसे एक डॉग है हमारे पास, तो उसके लिए 2 चम्मच शहद लेना है अपना, 2 चम्मच, एक किसी भी बाउल में कंटेनर में 2 चम्मच शहद डाल लिया। नींबू आधा काटना है, उसमें आधा उसके बीज निकाल के आधा निचोड़ देना है, वो निचोड़ दिया। फिर उसके बाद हमने जो गर्म पानी किया, हमें वो भी 2 चम्मच ही डालना है। तो वो तीनों चीज़ आपस में मिला देनी है, वो एक पेस्ट सा बन जाएगा। पेस्ट सा क्या, लिक्विड जैसे दवाई हम देते हैं, और वो अपने डॉग को पिलाना है। जैसे कि वो ज़्यादा खांस रहा है तो सुबह के टाइम दे दिया वो 2 चम्मच वाली जो वो बनाई, तो आपने 2 ढक्कन भर के सुबह के टाइम दे दिया और 2 ढक्कन शाम को दे दिया। लेकिन जितना हो सके उस हिसाब से तुरंत बनाना है, क्योंकि वो गर्म रहता है। अगर तो बना के रख लोगे कि ज़्यादा बन गया और मैं शाम को भी इसे ही पिला दूंगा, तो उस चीज़ में फ़ायदा नहीं होने का, क्योंकि वो पानी गर्म रहना चाहिए ना। तो उतना ही बनाओ। आधे नींबू का हमने बना लिया एक टाइम के लिए, आधे नींबू का हम शाम को दोबारा बना लेंगे, बस इतना ही तो फ़र्क लगना है। तो दोनों टाइम सुबह शाम दो, आप देखोगे रिज़ल्ट इसके। रिज़ल्ट मतलब आपको एक दिन दोगे, नेक्स्ट डे आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा, आपका डॉग जो है खांसना बंद कर देगा। वैसे ये भी हैं, ये एवलिन है, ये नाक बहन है, ये अच्छी है, इससे भी बंद हो जाता है, इनसे भी बंद हो जाता है सब कुछ। लेकिन पता नहीं मेरे उस पर असर किया नहीं किया, लेकिन असर किया था, लेकिन जैसे ही बंद कर देता था फिर दोबारा हो रहा था। हैं, ये भी सही है। तो लेकिन इनका रिज़ल्ट आपको तुरंत देखने को मिलेगा, और ये कोई वो नहीं है, इनसे कोई नुकसान नहीं है। ये देसी नुस्खे हैं, शहद है, नींबू है, गर्म पानी है। ऐसे बहुत सारे देसी नुस्खे हैं, लेकिन ये बेटर है। तो आप अपने वेट से कंसल्ट करके पहले दवाई लीजिए, जो मैंने बताई उनमें से भी आप दे सकते हैं। आप तब भी आराम न लगे तो तब आप ये देसी नुस्खे अपनाइए, ये तुरंत आराम में आपको देगा। और कभी ये मत सोचिए कि हाँ डॉग खांस रहा है तो इसे झाड़ू मार दी होगी, अपने आप सही हो जाएगा। जैसे हमें खांसी होती है, जुकाम होता है, हम परेशान होते हैं, डॉग भी परेशान होता है, वो खाना पीना बंद कर देता है। अब मेरे 3-4 डॉग ऐसे ही महीने भर से खाने पीने में दिक्कत करें, खा नहीं रहे, पी नहीं रहे। तो ऐसा नहीं करना है, अपना तुरंत खांस रहा है, जुकाम छींक रहा है, मलगम भी आता है उनका, नाक भी बहती है, नाक में से भी मलगम आता है, खांसता है तब भी मलगम आता है। तो तुरंत इलाज करना है, इसे बढ़ने नहीं देना है, क्योंकि ये स्प्रेडिंग बीमारी है। आपके पास 2 या 3 डॉग हैं, तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको एक डॉग जिसको हुई है उसे अलग कर देना है सबसे। आप नहीं करोगे तो वो तुरंत ही दूसरे को लग जाएगी, जैसे वो छींकेगा, खांसेगा, वो तुरंत दूसरे को लग जाएगी। तो सबको अलग कर देना है, ये नोटिस करना। और आपको जो वीडियो में अच्छा लगा हो
तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। अब मैं आपको जो मैंने सरप्राइज़ बताए थे अब वो मैं आपको दिखाऊंगा क्या सरप्राइज़ थे। लेकिन फ्रेंड्स मेरी आपसे फिर से वही हाथ जोड़ के विनती है कि चैनल को सब्सक्राइब करो। आप लोग वीडियो देख लेते हो, मैं अपने एनालिसिस पे गया था, उसमें 72% लोग ऐसे हैं जो वीडियो देखते हैं लेकिन ना लाइक करते ना सब्सक्राइब करते। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जा रहा, सब्सक्राइब कर दोगे तो आपके भाई को हौसला मिलेगा और आगे भी वो आपको नई नई वीडियो ला के देता रहेगा। तो सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। तो अब आपके लिए सरप्राइज़ वो दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमारी ब्लैकी है, फ्रेंच बुलडॉग। आज ये 40 दिन हो गए इसे मैटिंग करवाए हुए और जैसा हमें लग रहा है कि हाँ ये कंसीव है, तो ये हमारा पहला सरप्राइज साल। अभी वैसे 40 दिन हुए, हमें अपनी इसकी हरकतों से और वैसे देखने से लग रहा है कि हाँ ये कंसीव है। बाकी जब डिलीवरी होगी या बच्चे देगी तब हम आपको दिखाएंगे फ्रेंच बुलडॉग की। तो ये आपका पहला सरप्राइज़ था। अब एक सरप्राइज़ और दिखाएंगे, तो वो बताते हैं। तो फ्रेंड्स ये है आपका दूसरा सरप्राइज़। ये मेरी होम ब्रीडिंग जो मेरी नवी थी उसकी बच्ची है, फ्रूटी। तो जैसा कि आपको पता है उसने 5 बच्चे दिए थे, 5 में से एक स्टड का चला गया था, बाकी 4 बचे थे। तो 4 में से हमने ये फ़ीमेल जो अपने पास रखी है ताकि हम आगे भी आपको इस तरह की। और ये लॉन्ग कोड में बच्ची है, ये देखो, ये हमने अपने लिए रखी। एक बच्ची और है इसी की बहन, वो अगर तो किसी को चाहिए हो तो ले सकता है, वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देगा लोकेशन। तो देख रहे हैं ये, अब हम इसे पालेंगे। तो ये आपको कैसी लगी इसके बारे में भी बताना। और ये हमारे आप इसके 2 सरप्राइज़ थे आपके लिए। एक तो हमारे परिवार में एक नया मेंबर और बढ़ गया, फ्रूटी। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना और प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देना फ्रेंड्स, ताकि मुझे हौसला मिले, मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया और मैं आपको आगे इसी तरह की वीडियो बना के दिखाता रहूँ। मैं आपको इसे दिखाता हूँ अच्छी तरह से, देखिए। और मैं इसके फादर की वीडियो भी साथ में अटैच कर दूंगा। और तो किसी को इसकी बहन जो एक और है बच्ची है मेरे पास, वो चाहिए तो मिल सकती है। फर्स्ट वैक्सीनेशन हो चुका है दोनों का। अगर किसी को चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बता सकता है। तो फर्स्ट वैक्सीनेशन कंप्लीट है, कार्ड के साथ दूंगा मैं आपको। और जो भी बात होगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। तो थैंक्स फ्रेंड, फिर मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। तो आप मेरे साथ ऐसे ही प्यार और भरोसा बनाए रखना ताकि हम आपके लिए इसी तरह की वीडियो लाते रहें। तो थैंक्स फ्रेंड्स, बाय, जय हिंद, जय भारत।